नमस्ते दोस्तों। आज मैं अपने गांव के घर से व्लॉग शुरू कर रहा हूं। देखिए, कर चलता हूं धान के खेत में। यहाँ पानी से भरे हुए खेत में हरे भरे पौधे लहराते हैं। कितना अच्छा लगता है ना। अरे, मेरा पैर फिसल गया। ओह, मैं कीचड़ में गिर गया। चलो कोई बात नहीं, ऐसे मजेदार पल भी व्लॉग का हिस्सा होते हैं। अब दिन ढल रहा है। मैं खेत के किनारे बैठा हूं और अपनी पोटली से केले और भुट्टे निकालकर खा रहा हूं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। असली